Wherever we go, 1, 2, 3. we'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny. Our hearts are like stars, guiding us through the dark. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny. Our hearts are like stars, guiding us through the dark. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny. We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Fucking got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn cold. Need no introduction cause they know Brit and Mo, I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models staccato who fucking brought up the bottles. I'm gone ham, this ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the MO since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey, we gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Fucking got a feeling that it's gonna be a long night. Got a feeling that it's gonna be a long night.
ये बंदा है, सब्सक्राइब जरूर करना। हाँ जरूर, और भाई को चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना। তোমার চ্যানেলে কতক্ষণ না আগে আছি আমি তোমাকে হাত দেখালাম, তোমার পাশ দিয়ে গেছি। আগে ওটা বুঝে গেল একটু। একদম আমি আস্তে আস্তে। सो गाइस आज है 15 अगस्त और टाइम हो रहा है रात के 2 बजे। सो हम लोग गाड़ी सर्विस करवा के आए, फिर सब कुछ वजह से पैकिंग वगैरह किया, डिनर किए रात ऑलमोस्ट 1:30 बजे के आसपास, 1:30 बजे नहीं 1 बजे डिनर किया, ठीक है। मतलब 12:45 तक हम लोग होटल में घुसे, 1 बजे डिनर किए मोटा मोटी। उसके बाद बैग पैकिंग वगैरह सब कुछ कलेक्ट किए एंड फाइनली वी आर हेडेक फ्री नाउ। अब 3 घंटा का पूरा चैन की नींद सोऊंगा एकदम, ठीक है, एकदम कंफर्टेबली 3 घंटा में सोने वाला हूँ। बिकॉज 2 बज रहा और 5 बजे हम लोगों को उठना है। 5 बजे नहीं भी उठ सकते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज देखो रेडी होने में हार्डली रेडी होने में और बाइक वगैरह निकालने में हार्डली 25 to 30 मिनट्स लगेगा। तो 5:45 में हम लोगों को जॉयदा का शोरूम जाना पड़ेगा, तो इसीलिए 5:15 ठीक टाइम है, बट स्टिल अलार्म 5 बजे लगा दिया है, थोड़ा थोड़ा करके उठ जाएंगे जो भी हो। सो कुछ ऐसा सीन था आज का। डे बहुत टायरिंग था, पैर वगैरह पूरा दुख गया बिकॉज सुबह से खड़े हुए थे, बैठने का मौका नहीं मिला। सो अब हार्डकोर वाला नींद होने वाला है, बिकॉज 3 ही घंटा मिलेगा सोने के लिए। फटाक से 3 घंटा सो के फिर अगला दिन राइड भी तो एंजॉय करना है ना। फिर भाई घर जाके बहुत सोएंगे, बहुत सोएंगे। सेवर पहुँचे कल ऑलमोस्ट 300 100 और इधर मोटा मोटी 200। कल ऑलमोस्ट हम लोगों का मेरा 280 और अनुपम दा का 320, नहीं 280 नहीं, मेरा भी 300 ही हो जा रहा है इधर से। मेरा 300 किलोमीटर का राइड है, अनुपम दा का 350 किलोमीटर का राइड है कल। सो चलो कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो राइड करना मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है कि जब तुम एक बड़ा ग्रुप के साथ एक कोई इवेंट में जा रहे हो, ठीक है, लाइक आई विल बी जॉइनिंग UBK, मतलब ग्रुप वाइज नहीं बोल रहे हैं, UBK के साथ हम लोग जाएंगे, आरामबाग जाए, इन्विटेशन है। सो यही कुछ था दिन आज का। मीट यू टुमारो एंड इन द नेक्स्ट वीडियो, जो कि बॉम्ब होने वाला है, ऐसे ही श्योर। गुड नाइट।